नीलगिरी नाम का एक विशाल और हरा भरा जंगल था। इस जंगल पर राज करते थे राजा शेर विक्रम। वे ताकतवर जरूर थे, लेकिन दिल से बहुत नरम। उनकी गुफा के सामने अक्सर मिंटू बंदर, गोलू शाही, नीरा हिरणी और चुनू तोता बैठे रहते। शेर महाराज, मिंटू बंदर हंसते हुए बोला, आप राजा हैं फिर भी हमारे साथ जमीन पर बैठते हैं। विक्रम शेर मुस्कुराए, राजा ऊंचाई से नहीं, जिम्मेदारी से बड़ा होता है। सभी जानवर उन्हें सम्मान की नजर से देखते थे। जंगल में नियम था, जितना चाहिए उतना ही लो, किसी को डरा कर नहीं, समझा कर चलो। लेकिन इसी जंगल में रहती थी सिंहनी कालिका, विक्रम शेर की पत्नी। उसकी आंखों में हमेशा आग जलती रहती। एक दिन उसने विक्रम शेर को छोटे जानवरों के साथ हंसते देखा। बस बहुत हुआ, सिंहनी कालिका दहाड़ी, तुम राजा हो या कोई साधु, डर के बिना कोई शासन नहीं चलता। डर से राज टिकता नहीं, टूटता है, विक्रम ने शांति से कहा। सिंहनी कालिका के मन में उसी पल जहर भर गया। षड्यंत्र की शुरुआत। रात के अंधेरे में कालिका ने सियार, बुग्गा और तेंदुआ केशव को बुलाया। अगर यह राजा रहा तो जंगल कभी मेरे डर में नहीं आएगा, उसने फुसफुसाकर कहा। राजा को खत्म करना होगा। डरते हुए भी लालच में आकर दोनों मान गए। अगले कई दिनों तक सिंहनी कालिका प्रेम और सेवा का दिखावा करती रही। विक्रम के भोजन में धीरे धीरे एक जहरीली जड़ी मिलाई जाती रही। एक सुबह विक्रम शेर गुफा के बाहर ही गिर पड़े। पूरा जंगल रो पड़ा। डर का राज। कुछ ही दिनों में सिंहनी कालिका ने सिंहासन संभाल लिया। अब जंगल में सिर्फ मेरा कानून चलेगा, उसने घोषणा की। हर जानवर टैक्स देगा, जो विरोध करेगा मारा जाएगा। सियार, बुग्गा और तेंदुआ केशव को उसने सेनापति बना दिया। छोटे जानवरों पर अत्याचार शुरू हो गए। हिरणी नीरा की बहन मारी गई। गोलू शाही का बिल उजाड़ दिया गया। जंगल डर और सन्नाटे में डूब गया। बुद्धि की चिंगारी। एक रात धीरू कछुआ बोला, ताकत का जवाब ताकत नहीं, बुद्धि होती है। पर क्या करें, सबने पूछा। धीरू कछुआ मुस्कुराया, डर उसी को लगता है जिसके पाप भारी हो। पास ही एक पुरानी गुफा में उन्हें राजा शेर विक्रम की पुरानी खाल मिली, जो किसी शिकारी से बची रह गई थी। योजना बन चुकी थी। न्याय की वापसी। अगली रात तेज आंधी चली। पेड़ हिलने लगे। अचानक जंगल में गूंजती आवाज आई, कालिका। सिंहनी कालिका कांप उठी। धुएं के बीच से राजा शेर विक्रम प्रकट हुए, असल में धीरू खाल पहने हुए। सारे जानवर रोते बिलखते आगे आए। महाराज, आपने हमें छोड़ दिया था क्या? न्याय कभी नहीं मरता। गूंजती आवाज आई। सियार, बुग्गा और तेंदुआ केशव डर के मारे भाग खड़े हुए। सिंहनी कालिका गिर पड़ी। मुझे माफ कर दीजिए, मैं बदल जाऊंगी। आज से तुम रानी नहीं, सेविका हो, आवाज बोली। अगर फिर किसी पर अत्याचार हुआ तो जंगल खुद तुम्हें सजा देगा। अंत और सीख। अगली सुबह जंगल फिर से सांस लेने लगा। सिंहनी कालिका सच में बदल गई, छोटों की रक्षा करने लगी। धीरू ने खाल उतारी और मुस्कुराया। किसी ने सच कहा था, अहंकार डर से चलता है, लेकिन जंगल हमेशा बुद्धि से बचता है। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें और लाइक करें।